another session on CRM, and the topic at hand is ECRM, that is Electronic Customer Relationship Management. So as the name indicates, the ECRM or Electronic Customer Relationship Management, it includes all the standard functions of CRM, which we have already discussed in the previous sessions. But the different thing over here is that ECRM uses the NET environment. When we talk about NET environment, it means it uses internet, intranet, as well as extranet. So, talking about these three terms, you all know internet is basically a network which is formed by the cooperative interconnection of millions of computers worldwide that are linked together. So that is internet. However, if we talk about intranet, it is an internal private network which is built within an organization, of course using the internet and the WWW, that is World Wide Web standards and protocols. But the basic function of intranet is to that it allows its employees of an organization to gain access to the corporate information. Whereas the last one is extranet. It is also a type of private network, but it allows users from within the organization as well as certain stakeholders like vendors and suppliers from outside the organization as well to have access to this kind of a net. So this, it is basically an intranet, the access of which is being provided to other stakeholders as well. So isliye isko hum naam de dete hain yahan par extranet. So the question arises is ki actually what is the difference between these three kinds of nets which we have just read about: internet, intranet and extranet. So through this tabular format we'll just try to see the difference between the three. So first point of difference is accessibility of network. Internet, needless to say, it is a public network accessible to all. However, intranet, just like extranet, are private networks. If you talk about availability, internet is a global system. It is available worldwide. Intranet is specific to an organization. Extranet is also specific to an organization, but with addition to that, it is the access of extranet is also given by the organization to its suppliers as well as its vendors. So in that way also, it is a kind of private network. Talking about coverage, internet is all over the world, whereas intranet is its coverage is restricted to the area of the organization, whereas extranet, yes, it is restricted to the area of the organization as well as some of its stakeholders, like I just said, suppliers and vendors. Accessibility of content. Who can access the content on internet? We all know everybody who is connected to the internet can access the content of the internet. However, in intranet, only the members of the organization can have access to the content. Whereas in extranet, members of the organization along with the external members like stakeholders, like suppliers and vendors having the login IDs and passwords. Owner of internet is nobody. In intranet, the owner is a single organization. Whereas in extranet, it might be single or multiple organizations. The organization as well as its business partners. Purpose of internet is, we all know, to share information throughout the world. Intranet, to share information throughout the organization itself. And the purpose of extranet is information sharing between internal as well as external members. Internet ki security ki agar baat kare to ye depend karti hai user ke device ke upar jisse wo net ko connect kar rakha hai usne, right? For example, if you are connecting your device to an internet, to internet ki koi responsibility nahi hoti. Internet mein sara content hai. There is good content, there is bad content, there might be trojans, there might be viruses as well. So ye us device ke owner ki responsibility hai ki wo apne device mein firewall, antivirus, ye sab cheeze laga ke rakhe. To security ka basically internet mein koi is tarike ka protocol nahi hai. Intranet mein yes, security enforce kar di jati hai kyunki wo private hai, to wo private organization firewall laga kar apne intranet ki security ko secure kar sakte hai. Same is the case with extranet. Policies behind the setup. Internet ko setup karne ke piche koi hard and fast rule ya policies nahi hai, jabki intranet aur extranet mein
ऑर्गेनाइजेशन की खुद की पॉलिसीज वहां पर इम्पोज करके रखी होती है उन लोग ने। इंटरनेट की मेंटेनेंस, इट इज मेंटेन्ड बाय द आईएसपी, दैट इज इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर। इंटरनेट की मेंटेनेंस, इट इज यस मेंटेन्ड बाय द ऑर्गेनाइजेशन जस्ट लाइक द एक्स्ट्रानेट। तो लास्ट वी विल वाइंड अप द डिफरेंस बिटवीन दीज थ्री विद द एग्जांपल। इंटरनेट का एग्जांपल जनरली व्हाट वी आर नॉर्मली यूजिंग, यूट्यूब पे वीडियो देख रहे हैं, वी आर यूजिंग इंटरनेट, राइट? तो इसका सिंपल एग्जांपल है। इंटरनेट की अगर बात करें, विप्रो एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है, बहुत सारी है, हमने एक एग्जाम्पल ले लिया यहाँ पर, विच यूजेस इंटरनल नेटवर्क फॉर इट्स बिजनेस ऑपरेशन। वेयर एज एक्सट्रानेट में अगर हम बात करें, डेल और इंटेल जैसी कंपनीज, ये अपने एक्सट्रानेट को यूज करते हैं अपने बिजनेस ऑपरेशन को चलाने के लिए, सप्लायर्स से कांटेक्ट करने के लिए, वेंडर्स से कांटेक्ट करने के लिए, अपने कंस्ट्यूमर से भी कांटेक्ट करने के लिए। सो दैट इज एन एग्जांपल ऑफ एक्सट्रानेट। सो बेसिकली इलेक्ट्रॉनिक सीआरएम, इसके अंदर सारा रिलेशनशिप मैनेजमेंट का सारा चलेगा, जैसे कि जो सीआरएम में रहता ही है, बट ओनली थिंग इज कि यहाँ पर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी यानी कि आईटी का यूज एक्सटेंसिवली होता है। ई सीआरएम प्रोसेसेस में क्या क्या, कौन कौन से प्रोसेसेस मेन रहते हैं? दे आर बेसिकली डेटा कलेक्शन, डेटा अबाउट द कस्टमर, सो कलेक्ट करना, देन वर्किंग अपॉन दैट डेटा, दैट इज थ्रू डेटा एग्रीगेशन, उसको मीनिंगफुल कुछ इन्फॉर्मेशन निकालना उसमें से, एंड देन बेस्ड अपॉन दैट इन्फॉर्मेशन द कंपनीज दे डिजाइन देयर कस्टमर इंटरेक्शन। सो अगर हम ट्रेडिशनल सीआरएम से कंपेयर करें, तो ये जो इंफॉर्मेशन है ई सीआरएम के पास, वो उसको हेल्प करती है बेटर तरीके से कस्टमर से कांटेक्ट करने के लिए, बेटर तरीके से उनकी चीजों को समझकर उनके साथ डीलिंग करने के लिए, राइट? सो बेसिकली इफ यू टॉक अबाउट फ्रॉम द सीआरएम टू ईसीआरएम, अगर जर्नी की अगर हम बात करें, सो सीआरएम बेसिकली इट कंसिस्ट ऑफ अट्रैक्टिंग, मेंटेनिंग एंड एनहेंसिंग कस्टमर रिलेशनशिप्स विद द ऑर्गेनाइजेशन। ये सीआरएम का काम था, हम पहले भी वीडियोस में देख चुके हैं, कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट, कस्टमर को अट्रैक्ट करिए, उसके साथ रिलेशनशिप को मेंटेन करिए, और ना सिर्फ मेंटेन बल्कि उसको एनहेंस भी करिए, ठीक है? नाउ जैसे जैसे टाइम पास हुआ, टाइम आगे बढ़ा, कंपनीज दे स्टार्टेड एंगेजिंग मोर एंड मोर यू नो इन अ मीनिंगफुल डायलॉग विद इंडिविजुअल कस्टमर्स। कंपनी ने हर एक कस्टमर के साथ डायलॉग यानी कि इंटरेक्शन करने की कोशिश करी, राइट? सो एज टू गेन अ बेटर इंसाइट अबाउट इट्स टारगेट कस्टमर, और ये करने के लिए उसने टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करना स्टार्ट कर दिया। बहुत सिंपल है। तो बेसिकली जो मेन डिफरेंस यहां पर निकल के आया सीआरएम और ई सीआरएम के बीच में, वो ये था कि सीआरएम ज्यादा टेक्नोलॉजी को एक्नॉलेज नहीं करा उसने, उसका यूज को, जबकि ई सीआरएम ने मेजरली फोकस करा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी आईटी के ऊपर अपनी स्ट्रेटेजीज को इंप्लीमेंट करने के लिए। सो द प्राइमरी डिफरेंस एक तो हमने देख ही लिया, इनको अब एक बार फाइनली लेट्स गो थ्रू द डिफरेंस बिटवीन सीआरएम एंड ई सीआरएम। फर्स्ट द नेम इटसेल्फ, सीआरएम स्टैंड्स फॉर कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट, वेयर इज ई सीआरएम डिनोट्स इलेक्ट्रॉनिक कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट। सीआरएम सारे ट्रेडिशनल टूल्स और स्टैंडर्ड्स को यूज करता था अपने ऑपरेशंस को चलाने के लिए, जबकि ई सीआरएम सारे इलेक्ट्रॉनिक और डिजिटल टूल्स का यूज करता है अपने ऑपरेशंस को कंडक्ट करने के लिए। सीआरएम के अंदर कस्टमर कॉन्टैक्ट, रिटेल स्टोर पर कस्टमर से मिल लिए आप, या टेलीफोन या फैक्स के थ्रू, बस ये चीज यूज करते थे ये, जबकि ई सीआरएम इन ट्रेडिशनल टूल्स के अलावा और मॉडर्न टूल्स को भी यूज करता था, जैसे इंटरनेट, ईमेल एंड मोबाइल टेक्नोलॉजी एटसेट्रा। सीआरएम के अंदर कस्टमर सर्विस टाइम और स्पेस कंस्ट्रेंट है, जबकि ई सीआरएम के अंदर कस्टमर सर्विस आप अपने कस्टमर को किसी भी टाइम किसी भी लोकेशन से प्रोवाइड कर सकते हैं। फिफ्थ पॉइंट इज सीआरएम के अंदर वाइड एरिया कवरेज पॉसिबल नहीं है ऑब्वियसली, क्योंकि वो टेक्नोलॉजी का यूज नहीं कर रहे, जबकि इसका जस्ट ऑपोजिट है ई सीआरएम में, सिंस दे आर यूजिंग इंटरनेट, ईमेल, ऑल द लेटेस्ट टेक्नोलॉजिकल टूल्स, they are able to cover a wide area for themselves. CRM की अगर बात करें, हो सकता है कोई एक सेपरेट CRM सॉफ्टवेयर या एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़े क्लाइंट्स को, जबकि ई सी आर एम ऐसा कुछ नहीं है, इंटरनेट उसका बैकबोन है, और ब्राउजर में ही कस्टमर पोर्टल होता है where they can log in and gain access to the ECRM. CRM को इम्प्लीमेंट करना
टाइम कंज्यूमिंग है, उसका मैनेजमेंट कॉस्टली है, ये दोनों कंस्ट्रेंट ई सी आर एम में नहीं है, बहुत फास्टर इम्प्लीमेंटेशन है और मैनेजमेंट भी कंपेरेटिवली लेस कॉस्टली है। द लास्ट पॉइंट, सी आर एम के अंदर क्योंकि नेट कनेक्टिविटी नहीं है तो इसलिए डेटा रिलेटिवली सेफ है, राइट। और अगर हम नेट नहीं यूज कर रहे, डेटा हमारा सेफ ऑलरेडी है, तो कोई एडिशनल कॉस्ट यहाँ पर इनकर नहीं करनी पड़ेगी कोई एंटीवायरस इंस्टॉल करने में, जबकि ECRM क्योंकि डेटा इन्वॉल्व है और डेटा कॉन्स्टेंटली इंटरनेट के थ्रू कनेक्टेड है, सो एडिशनल कॉस्ट इज इनकर्ड टू एंश्योर द सिक्योरिटी ऑफ द डेटा बाय परचेजिंग एंटीवायरस एंड फायरवॉल्स एटसेट्रा। वेल, दैट इज इट फॉर दिस सेशन, वील कंटिन्यू द डिस्कशन ऑफ CRM इन सब्सिक्वेंट लेक्चर्स एज वेल। Thank you so much.